हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल ट्रेवल्स इंडिया के ब्लॉग्स में तो दोस्तों मैं अभी आ चुका हूं सियालदा स्टेशन पे और ये मैं ट्रेन से उतरने वाला हूं तो आज मैं आपको ले कर चलने वाला हूं कोलकाता का सबसे फेमस दुर्गा पूजा पंडाल ग्राउंड जो है संतोष मित्र स्क्वायर वहाँ पर क्या बन रहा है ये एक्सप्लोर करने के लिए मैं यहाँ पे आया हूँ तो अभी मैं मौजूद हूँ सियालदा स्टेशन पर और यहाँ से मैं लेकर के चलने वाला हूँ आप लोग को लेबूता जो कि बोंगोबासी कॉलेज के, के एकदम अपोजिट में है ये हर किसी को पता है ये बहुत ही फेमस पंडाल है वन ऑफ द फेमस कोलकाता तो चलिए बने रहिए मेरे साथ इस पूरे वीडियो में एंड तक तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो ये है कोलकाता का सियालदा स्टेशन जो कि मैं बाहर से आपको दिखा रहा हूं ये है सियाल स्टेशन और यहाँ से हम लोग सीधा स्ट्रेट जाएंगे तो मैं आ चुका हूँ ये लेबूतला में ये आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है और ये सामने में आप देख रहे हैं संतोष मित्र स्क्वायर जो कि आपको दिख रहा है यहाँ से पार्क तो यहाँ पे इस साल का सबसे टॉप में रहने वाला है ये पंडाल इस साल यहाँ का थीम है लास वेगास जेस्पियर का ये देखिए, ये जो बन रहा है पूरा गोल ये लास वेगास जेस्पियर बन रहा है इस साल का और इसमें इसको बनाने के लिए यहाँ पे पूरे तरीके से लोहा का इस्तेमाल किया जा रहा है ये आपको मैं और नजदीक जाकर दिखाऊंगा यहाँ पे आयरन से पूरा ये इसे बनाया जा रहा है ये देखिए ये अंदर से पहले बम्बू से स्ट्रक्चर बनाया गया उसके बाद ऊपर से पूरा आयरनिंग का जो है आयरन से वर्क किया जा रहा है इसकी मजबूती के लिए तो ये बहुत ही यूनिक होने वाला है और मोस्ट एक्सप्लोरर प्लेस बनने वाला है इस साल के लिए इस एरिया का मैं खुद बहुत एक्साइटेड हूँ कि ये कैसा रहने वाला है क्योंकि वीडियो में जैसे मैंने स्पेयर देखा है लास वेगास का वो बहुत ही तो यूनिक होने वाला है इस साल का थीम और बहुत ही चर्चा में है ये अभी भी तो आज मैं सेकंड पंडाल को एक्सप्लोर कर रहा हूँ जैसे मैंने पहले भी कहा है कि वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मैं आगे भी आप लोगों के लिए नए नए वीडियो लेकर के आने वाला हूँ तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ पार्क से या आउटसाइड से क्योंकि अंदर में अलाउड नहीं है तो इसलिए मैं ज़्यादा अंदर नहीं जा सकता इसके तो आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा धन्यवाद